बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम बनाने लगे हैं पालक पनीर, जिसके लिए हमने तकरीबन 1 kg पालक ली है। उसे हमने काट के रख लिया है, वॉश करके एक साइड पे। और पालक पनीर के लिए हमें चाहिए, पालक मैंने बताई है आपको, हमने 1 kg ली है। उसके साथ पनीर हमने ली है तकरीबन 1 पाव के करीब पनीर ली है। पनीर का मैं बताती जाऊँ, ये आप लोग अगर होल पैक ले रहे हैं तो उसे इस तरह से क्यूब की तरह कट कर लें, क्यूब स्टाइल में। अदरवाइज़ क्यूब कटिंग में भी मिल जाती है, वो आप लोगों की मर्ज़ी है, जो आप लोगों के पास है या जिस तरह से आपने ली हुई है उस तरह से कर लें। अगर होल पैक मैं बता रही हूँ, फिर इस तरह से क्यूब उसके बना लें। और इधर मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है, और 2 मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। ये ग्रीन अनियन लिया है। 1 मैंने ग्रीन मिर्च ली है। 1.5 टेबल स्पून ये लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है। 1 टीस्पून ये सुरख मिर्च का पाउडर लिया है। 1 टीस्पून वाइट सॉल्ट लिया है। 1/2 टीस्पून ये गरम मसाला लिया है, गरम मसाले का पाउडर लिया है 1/2 टीस्पून। ये मिडल में जाएगी इसमें क्रीम। ये क्रीम ली है तकरीबन 2 से 3 टेबल स्पून। ये सारे इंग्रेडिएंट हमें पालक पनीर के लिए चाहिए होंगे। कुकिंग ऑयल भी चाहिए। कुकिंग ऑयल हमें पनीर को लाइट सा ब्राउन सा फ्राई करने के लिए चाहिए, कुकिंग ऑयल। और इसके अलावा पालक को भूनने के लिए, तड़का लगाने के लिए चाहिए हमें। अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी पालक पनीर बनाना। एक तरफ हमने ये एक पार्ट ले लिया है। पार्ट में हमने 1/2 कप कुकिंग ऑयल का डाल लिया है। उसमें ये जो प्याज बड़े साइज़ का लिया था वो डाल लिया है, इस तरह से चॉप किया हुआ प्याज। दूसरी तरफ हमने दूसरा पैन लेके उसमें ये आप लोगों के सामने थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाल के ये जो पनीर है इसके क्यूब्स इसमें रख देंगे। ये दोनों तरफ से हम इसे लाइट ब्राउन सा फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे और ना ही डीप फ्राई करेंगे। इस तरह से थोड़ा सा ऑयल डाल के हम इसे फ्राई कर लेंगे लाइट ब्राउन सा। आप लोगों को बताती जाऊँ, पालक पनीर बनाने के लिए आप लोगों की मर्ज़ी है। अगर आप लोग चाहें तो पालक को अलहदा से बॉईल करके उसे ब्लेंड कर लें। अदरवाइज़ आप लोग इस तरह से तड़का जब लगा रहे होते हैं उसमें पालक डाल के अच्छी तरह से भून लें। भूनने के बाद आप ब्लेंडर मशीन के साथ उसे पॉट के अंदर ही ब्लेंड कर लें। अदरवाइज़ अगर आपके पास मशीन अवेलेबल ना हो तो आप लोग सेपरेट से पालक को बॉईल करके उसे ब्लेंड करने के बाद आप इस तरह से इसका मसाला बनाएं, तड़का लगाएं। उसमें वो जो आपने ब्लेंड की वो पालक वो ऐड कर लें। पालक को अच्छी तरह से भूनने के बाद फिर हम ये जो अलहदा से हम फ्राई कर रहे हैं पनीर को, इसको ऐड कर लेंगे। बहुत इजी है, बहुत आसान सी रेसिपी है। ये देखिए इस तरह से ये फ्राई करके निकाल लेना है साइड पे से। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना, जस्ट इसका कलर चेंज करना लाइट ब्राउन सा। इससे टेस्ट अच्छा आता है पनीर का। दूसरी तरफ ये हमारा प्याज जो है वो ब्राउन हो गया। हम अब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे। इसके बाद जब ये थोड़ा जैसे ब्राउन सा हो जाएगा, लाइट ब्राउन सा हो जाएगा, फिर हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। और साथ में ही जो ग्रीन अनियन था हमने एक बोल लिया हुआ था। ये ऑप्शनल है, अगर आप लोगों के घर में है अवेलेबल है तो आप लोग
डाल लें, अदरवाइज़ जस्ट लहसुन अदरक का पेस्ट और प्याज ऐड कर लें। तो ग्रीन अनियन ऑप्शनल है, इससे इसका टेस्ट अच्छा आता है, मज़ा आता है। इन सबको एक साथ भून लें। ये अब सब्ज़ मिर्च भी ऐड कर दी है इसमें, साथ ही टमाटर ऐड कर देंगे और साथ ही नमक मिर्च ऐड कर देंगे। इसका मसाला बना के इसमें पालक ऐड कर देंगे। तो अब हम इसमें सबसे पहले मिर्च डालेंगे, मिर्च का पाउडर डालेंगे, फिर साथ ही सॉल्ट ऐड कर देंगे। गरम मसाला आप लोगों की मर्ज़ी, आप लोग इस तरह भूनते हुए मसाला बनाते हुए डाल लें या बाद में डाल लें। हमने मसाला बनाते हुए डाला है। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर देंगे ताकि ये टमाटर और ये यकजा हो जाए। इसके बाद हम इसमें पालक ऐड कर देंगे। पालक को अच्छी तरह से मसाले में भून लेंगे, घी में भून लेंगे ताकि उसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। उससे जो पालक की लाइक आती है कच्चेपन की, वो ख़त्म हो जाए। अब ये देखिए मसाला अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। सुरख मिर्च ने अपना कलर छोड़ दिया है ऑयल में। यही निशानी होती है मसाला भूनने की, जब वो ऑयल में सुरख मिर्च का कलर आ जाए तो मसाला रेडी हो जाता है। अब हम इसमें पालक ऐड कर देंगे। मैंने पहले भी बोला है, आप लोगों को बताया है कि पालक आप लोगों की मर्ज़ी है, आप लोग सेपरेट से बॉईल करके उससे ब्लेंड कर लें, फिर भून लें, इस तरह से मसाले में डाल लें। अदरवाइज़ आप लोग इस तरह से मसाले में डायरेक्ट डाल के भून के उसके बाद आप ब्लेंड कर लें। तो ये सारी पालक डालने के बाद हम इसे लिड लगा के रख देंगे, तकरीबन 5 से 6 मिनट के लिए भून लेंगे अच्छी तरह से मसाले में। उसके बाद हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। फिर हम डालेंगे इसमें पनीर। ये देखें, पालक डालने के बाद इस तरह से पालक ने पानी छोड़ा है। अब हमने इसे उतनी देर तक कुक करना है जब तक इसका ये पानी ड्राई हो जाएगा, ये ऑयल में अच्छी तरह से भून जाएगी और इसका कच्चापन जो कंप्लीट तौर से जो पालक की अपनी एक खुशबू होती है, वो हम कच्चापन जैसे आती है वो ख़त्म करेंगे। अच्छी तरह से इसका पानी ड्राई करने के बाद फिर हम इसे ब्लेंड करेंगे। तो जैसे मसाले में भूनते हैं इसका पानी ड्राई करेंगे। तो आप लोगों को बताते हैं, दिखाते हैं किस तरह से पालक पनीर बना रहे हैं हम आज। जब इस स्टेज पे आए तो फिर हम ये देखें पालक का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। पहले आप देख रहे थे कि ग्रीन था, अब ये डार्क में आ चुका है। इसका मतलब है पालक अच्छी तरह से भून चुकी है। तो इस स्टेज पे आके हम इसे ब्लेंड कर लेंगे अच्छी तरह से। अब इसे ब्लेंड करेंगे मशीन के साथ। मैंने पहले भी आप लोगों को बताया, आप लोग चाहें तो इस तरह से पार्ट में ब्लेंड कर लें, अदरवाइज़ आप लोग ब्लेंडर में जग में भी ब्लेंड कर सकते हैं बॉईल करके, जैसे आप लोगों को ईजी लगे। ये देखें, इस तरह से ब्लेंड होने के बाद इसकी ये शक्ल आई। आप लोग चाहें तो और ज़्यादा ब्लेंड कर सकते हैं या जस्ट इस तरह से रखें। फिर हम इसमें ये पनीर जो हमने फ्राई की थी अलग से ये डाल देंगे, ऐड कर देंगे। और एक और बात बताती हूँ, अगर आप लोगों को क्रीम ना मिले, क्रीम आपके घर में अवेलेबल ना हो, तो आप लोग इसमें दूध भी ऐड कर सकते हैं, एज ए क्रीम यूज़ कर सकते हैं। सो हम इसमें क्रीम ऐड करेंगे। अभी थोड़ी सी ऐड करेंगे, थोड़ी सी बाद में करेंगे। बहुत मज़े की लग रही है हमारी पालक पनीर।
इसे सब्ज़ धनिए के साथ, सब्ज़ मिर्चों के साथ गार्निश करें और फिर नान के साथ पालक पनीर खाएं। बहुत मज़े की बनती है पालक पनीर। मैं लास्ट पे आप लोगों को बताती जाऊं कि पालक जब पनीर ऐड करने के बाद इसे ज़्यादा देर तक कुक नहीं करना, क्योंकि इससे जो पनीर है वो थोड़ी हार्ड सी हो जाएगी, सॉफ्ट नहीं रहेगी। इसे सॉफ्ट रखने के लिए थोड़ी देर जस्ट 5 से 6 मिनट के लिए कुक करना है। इसलिए मैं बोल रही थी कि पालक को सबसे पहले कुक कर लें। ये डन है हमारी पालक पनीर। अब हम इसे डिश आउट करेंगे। लास्ट पे आप लोगों को बताती जाऊँ नाज़रीन, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारी वीडियोस को वॉच करते हैं, लाइक करते हैं, उस पर अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह हमारी वीडियोस को वॉच करते रहें, लाइक करते रहें, और हम लोग आप लोगों के लिए जो कुछ हम अपने घरों में बनाते हैं वो सब शेयर करते रहेंगे। अब हम इसे डिश आउट करेंगे। ये देखें हमारी पालक पनीर रेडी है। नाज़रीन, आप लोग भी अपने घरों में बनाएं पालक पनीर, इंजॉय करें। इसे नान के साथ खाएं, ज़्यादा मज़ा आएगा। चपाती के साथ भी खा सकते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारी वीडियोस को लाइक करने का, वॉच करने का, हमारे पेज को सब्सक्राइब करने का। थैंक्स अगेन। अल्लाह हाफिज़ नाज़रीन, टेक केयर।